हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल होम्योपैथी फॉर ऑल। फ्रेंड्स, आज आपके लिए मैं एक स्पेशल टॉपिक लेकर आया हूँ। वो है खांसी और जुखाम का अनोखा दवाई। अभी बारिश का सीजन आ गया। बारिश में भीगने से किसी को ठंडा, सर्दी या जुखाम लगता है, खांसी भी होता है। किसी भी मौसम में खांसी जुकाम होता है। उसके लिए हमारा होम्योपैथी में बहुत सारे दवाई हैं। जैसे कि ठंडा का मौसम में ठंडा पकड़ेगा, जब एक्यूट कोल्ड, सर्दी होगा, खांसी होगा, छोटा बच्चा लोगों को और बड़ा लोगों को भी सडन हेडेक, रेस्टलेस, परेशान हो जाएंगे, तो एकोनाइट इसका है स्पेशल दवाई। फिर अगर किसी को हवा लगने से या बाइक राइडिंग करने से सर्दी जुकाम ज़्यादा होता है, पुराना खांसी सर्दी होता है, उनको हिपोरसोल लगेगा। ऐसा किसी का जो सोर थ्रोट होता है, खांसी, गला में खसखस, खांसने से आँख लाल हो जाता है या मुंह लाल हो जाता है, उनके लिए बेलाना दवाई है। जिसका खांसी होने का साथ मुंह से पानी निकलता है, रात में मुंह से पानी भर जाता है मुंह में, और खांसी होता है, जीभ वो मॉइस्ट रहता है, उनके लिए सोर थ्रोट भी हो सकता है, मार्सोल है उनका दवाई। ऐसा लक्षण का मुताबिक, सिम्टम्स का मुताबिक दूसरा सिम्टम के लिए दूसरा दवाई होता है। बारिश में भीगने के बाद जो जुकाम, खांसी होता है और शरीर, हाथ पैर का दर्द होता है, रेस्टलेसनेस होता है, बार बार खांसी होता है, उन लोगों के लिए रोस्टॉक से दवाई। बारिश में भीगने के बाद बुखार के लिए और सर्दी या खांसी के लिए भी डोलकामारा एक अनोखा दवाई है। तो ऐसे लक्षण के मुताबिक ब्रानिया लगता है, जब कोटेड टोंग, वाइट कोटेड टोंग होता है, सफ़ेद लेप होता है, और जीभ में कॉन्स्टिपेशन होता है, गला सूख जाता है और ड्राई थ्रोट होता है, पानी का प्यास लगता है, ज़्यादा पानी पीते हैं उस टाइम ब्रानिया लगता है, गला में ज़्यादा खसखस करता है विंटर सीजन में, और ठंडा हवा का जो ब्रीदिंग होते हैं उसमें जो गला खसखस करता है, उसके लिए रिमैक्स लगता है। जो बार बार छींक होता है, कॉन्टीन्यूस स्नीजिंग, और घर का अंदर ज़्यादा होता है, ओपन एयर में आराम लगता है, आलियम सेपा, उनके लिए। तो ऐसा तो लक्षण मुताबिक बहुत सारे दवाई हैं, लेकिन आप लोगों के लिए एक मिराकुलस फार्मूला मैं लेकर आया हूँ। वो है खांसी का अनोखा दवाई। और सिम्टम का मुताबिक डॉक्टर दे सकते हैं, लेकिन आप अपने हिसाब में अपना इलाज कर सकते हैं। वो है मदर टिंक्चर का कॉम्बिनेशन। होम्योपैथी में ऐसा कुछ मिराकुलस मदर टिंक्चर हैं जो खांसी के लिए बहुत अच्छा काम करता है। जैसा कि ओसिमम सैंक्टम मदर टिंक्चर। ओसिमम सैंक्टम मदर टिंक्चर तुलसी पौधा का पत्ता से बनता है। वो टिंक्चर बारिश का सीजन में सर्दी, खांसी, जुकाम और खांसी के लिए बहुत अच्छा काम करता है। और साल भर में सब सीजन में भी काम करता है, लेकिन बारिश का सीजन में इसका एक्शन ज़्यादा है। खांसी, सर्दी, नाक से पानी निकलना, छींक होना, और थ्रोट इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन और रेस्पिरेटरी सिम्टम, सब के लिए ओसिमम सैंक्टम एक अच्छा दवाई है। और आयुर्वेद में भी इसका बहुत सारा उपयोग होता है। ऐसा और एक दवाई है जोस्टिसिया आधा तोड़ा मदर टिंक्चर। जोस्टिसिया मदर टिंक्चर वो बासक पत्ता से बनता है। इससे भी ड्राई कफ, जो सूखा खांसी होता है, सर्दी होता है, गला में दर्द होता है, खांसने से चेस्ट पेन होता है, खांसने से अगर चेस्ट पेन होता है, ड्राई पेन होता है, कॉन्स्टिपेशन है, तो जोस्टिसिया क्यू बहुत अच्छा काम करता है। ऐसा हाइड्रोकोटाइल एशियाटिका क्यू, हाइड्रोकोटाइल एशियाटिका क्यू थालकुड़ी का पत्ता से बनता है। वो मदर टिंक्चर कॉमन कोल्ड, क्रोनिक कोल्ड, यूसिनोफिलिया इत्यादि जाबतीय ठंडा
और खांसी का लिए एक अच्छा दवाई है। तो इन तीनों मदर टिंचर को मिलाकर ओसिमम सैंक्टम क्यू, जोस्टिसिया आधा तोड़ा क्यू और हाइड्रोकोटाइल एशियाटिका क्यू, ये तीनों मदर टिंचर समान मात्रा में मिलाकर 100 ml फाइल में भर के ये तीनों दवाई अच्छा से मिक्स करके खा सकते हैं। इसमें आपका सर्दी, जुकाम, खांसी, यूसिनोफिलिया, साइनोसाइटिस, गला का इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन, थ्रोट इन्फेक्शन सब कुछ आसानी से क्योर हो सकता है। किसी किसी को 1 हफ्ता 2 हफ्ता या क्रोनिक केस में 3-4 हफ्ता में भी लग सकता है। ये जो 3 मदर टिंचर का कॉम्बिनेशन कॉफ टिंचर होता है, इस कॉफ टिंचर आपका खांसी, जुखाम, साइनोसाइटिस, यूसिनोफिलिया इत्यादि जाबतीय कॉफ कोल्ड रिलेटेड डिजीज के लिए बहुत कारगर साबित होगा। और 6 महीना का बच्चा से लेकर ज़्यादा उम्र तक भी ये यूज कर सकते हैं। इसमें कोई साइड रिएक्शन नहीं। 6 महीना का बच्चा को 10 बूंद 4 चम्मच पानी का साथ और 10 बूंद शहद डालकर दिन में 3 बार दे सकते हैं। ऐसा उम्र का मुताबिक 15 ड्रॉप, 20 ड्रॉप या एडल्ट के लिए 25 बूंद या 25 ड्रॉप्स आधा कप पानी में डालकर खाना खाने के बाद दिन में 3 बार दे सकते हैं। एक्यूट कोल्ड कॉफ जो है उसमें 3 से 5 दिन का अंदर ही ठीक हो जाएगा। और जो क्रोनिक कोल्ड कॉफ होता है, चेस्ट इन्फेक्शन होता है, उसके लिए आपको ज़्यादा दिन लेना होगा। इसका साथ अगर ज़रूरत है तो सिलेक्टेड पोटेंटाइज्ड मेडिसिन आप ले सकते हैं। बेलाडाम, रायनिया, मार्सोल, रोस्टॉक्स, नॉक्सबोम ऐसा दूसरा दवाई भी ले सकते हैं। इसमें प्रॉब्लम नहीं। हम हमारा रोज़ प्रैक्टिस में बहुत मिराकुलस रिजल्ट दिखाते हैं और पेशेंट को कोई पेटेंट दवाई का ज़रूरत नहीं, कॉफ सिरप का ज़रूरत नहीं, एलोपैथिक, होम्योपैथिक, आयुर्वेदिक किसी कॉफ सिरप का ज़रूरत नहीं। इसी में ही आपका खांसी जुकाम आसानी से ठीक हो सकता है। आज के लिए इतना।